अगर अपनी वीडियोस के अंदर ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट को यूज करना चाहते हो तो इस रील को सेव कर लो, ठीक है। क्योंकि एक ऐसी वेबसाइट है जो आपका एक काम फ्री में करती है। गूगल पे जाके इस वेबसाइट को सर्च कर लो एंड इस वेबसाइट के अंदर आपको इंडिया के अंदर जितने भी साउंड इफेक्ट वायरल चल रहे हैं वो सभी मिल जाएंगे एंड आप इस ऑप्शन पे क्लिक करके हर एक साउंड इफेक्ट को सुन भी सकते हैं एंड इन्हें डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए एंड इजीली आप MP3 के फॉर्मेट में हर एक साउंड इफेक्ट को डाउनलोड एंड यूज कर पाएंगे। इस तरह की और भी रील्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिए।